पेड़ पर एक चिड़िया अपना घोंसला बनाकर रहती थी। चिड़िया के दो छोटे छोटे बच्चे थे जो अभी उड़ना नहीं जानते थे। चिड़िया सुबह होते ही उड़ जाती और आसपास से दाना अपनी चोंच में लेकर आती, फिर अपने बच्चों के मुंह में डाल देती, जिससे बच्चों का पेट भर जाता था। सुबह से दोपहर तक यही सिलसिला चलता रहता था। जब बच्चों का पेट भर जाता तो चिड़िया खुद दाना चुगती, फिर शाम के लिए थोड़े से दाने अपनी चोंच में भरकर घोंसले में ले आती। इतनी भाग दौड़ करने से वह चिड़िया बहुत थक जाती थी। दोपहर को माँ और उसके दोनों बच्चे आराम करते थे। शाम के समय चिड़िया दोनों बच्चों को उड़ना सिखाती थी। कुछ दिन बाद दोनों बच्चे बड़े हो जाते हैं। चिड़िया अब बूढ़ी और कमजोर हो जाती है। दोनों बच्चे उड़ना सीख चुके थे। एक दिन चिड़िया ने दोनों बच्चों से कहा, अब मैं उड़ नहीं सकती, इसलिए तुम दोनों कल से भोजन की तलाश में जाना और मेरे लिए भी चोंच में दाना भर कर ले आना। लेकिन दोनों बच्चों को तो घर में बैठकर खाने की आदत पड़ चुकी थी। वे कैसे जाते? चिड़िया का पहला बच्चा बोला, माँ, यहीं पेड़ के नीचे दाना पड़ा होता है, हम वहीं ले आते हैं। आप तो बेकार इतना दूर जाती थी। यह सुनकर चिड़िया कहती है, जब जीवन में रास्ता आसान लगे तो समझ लेना सही नहीं है। मुश्किल रास्ते पर चलकर ही सफलता मिलती है। जब भी मैं घोंसले से उड़कर जाती थी, यह दाना मुझे दिखाई देता था। तुम्हें भी दिखाई दे रहा है, लेकिन इसके नीचे जो जाल बिछा है वो तुम नहीं देख पा रहे। शिकारी जाल बिछा कर बैठे हैं। चिड़िया के पहले बेटे ने गौर से नीचे देखा। हाँ माँ, आप ठीक कह रही हैं। हम कल दूर से दाना लाएंगे। अगले दिन दोनों दाना लेने के लिए पहली बार घोंसले से दूर चल दिए। उड़ते उड़ते बहुत दूर गांव में एक छत की मुंडेर पर जाकर बैठ गए। सामने दाना भी पड़ा था और पानी का बर्तन भी रखा था। यह देखकर चिड़िया के दूसरे बेटे के मुंह में पानी आ गया। बोला, भैया, हम इतनी दूर आ गए, यहाँ तो बहुत सा दाना पड़ा है, चलो खा लेते हैं, बहुत जोर से भूख लगी है। यह सुनकर पहले बच्चे ने कहा, रुक, यहीं बैठ कर देखते हैं। याद है माँ ने कहा था, जहाँ आसानी से दाना मिले तो समझ लेना कुछ गड़बड़ है। दोनों कुछ देर वहां बैठ जाते हैं। थोड़ी देर बाद घर का मालिक छत पर आता है। वह देखता है दाना ऐसे ही पड़ा है और पानी भी ऐसे ही पड़ा है। तभी वो अपने लड़के को बुलाता है और कहता है, तुझे मैंने समझाया था, यहाँ ऐसे चिड़िया नहीं फंसेगी। तब उसका लड़का बोला, पापा, यह दाना पानी देखकर पहले दिन चिड़िया या कबूतर नहीं आएंगे, रोज ऐसे ही पड़ा रहेगा तो वे धीरे धीरे दाना चुगने आने लगेंगे। उनका डर निकल जाएगा। फिर एक दिन जब बहुत से कबूतर चिड़िया दाना चुग रहे होंगे तो हम जाल डालकर पकड़ लेंगे। यह सुनकर चिड़िया के दोनों बच्चे वहां उड़ गए। आगे उड़ते उड़ते उन्हें जमीन पर थोड़े से दाने दिखाई दिए। तभी उन्होंने देखा एक साधु आगे जा रहे हैं। उनकी झोली में एक छोटे से सुराग में से दाने गिर रहे थे। यह देखकर दोनों चिड़िया के बच्चे समझ गए कि यहाँ कोई खतरा नहीं है। दोनों दाना चुगने गए और दाना चोंच में भरकर एक पेड़ पर बैठ गए। फिर अपना पेट भरकर उड़कर साधु के पीछे पीछे गए और जमीन पर बिखरे दाने को चोंच में भरकर वापस अपने घोंसले में आ गए। दोनों ने आकर अपनी माँ को सारी बात बताई। चिड़िया यह सुनकर बहुत खुश हुई। आज उसके बेटे दाना चुगना सीख गए थे। अब दोनों बेटे हर दिन दाना चुगने जाने लगे।